तो आज हम एक कॉम्बो ट्राई करेंगे जिसको सजेस्ट करा हमारे एक सब्सक्राइबर ने, एंड वो है बटर चिकन के साथ डोमिनोज का पिज्जा मेनिया वाला अनियन पिज्जा ट्राई करना है। ठीक है, तो भाई साहब एक स्लाइस आप उठा लो और हम क्या करेंगे, हम इस स्लाइस को लेंगे और डिप करेंगे बटर चिकन के अंदर। ठीक है, तो ये इनका पिज्जा मेनिया वाला पिज्जा है। ठीक है, आपको पता है कौन सा वाला है ये, मतलब जो सस्ते वाला आता है ना 50-60, ये 62 रुपीस का आता है। ठीक है, तो इसको बटर चिकन में डिप करते हैं। भाई साहब एक डुबकी मारो बटर काफी चिकन जरा में, डिप कर रहा हूं मैं। ठीक है, और देखते हैं इसका टेस्ट क्या रहा। मतलब यार मेरे को लग रहा है कि मतलब कुछ अच्छा ही होगा। होगा तो अच्छा, खा के देखते हैं। भाई इसका टेस्ट मुझे बड़ा टेस्टी लगा। मतलब ये कॉम्बिनेशन मुझे लगता है कि सबको एक बार ट्राई करके देखना चाहिए। मुझे पता है कि लगेगा कि ये लॉजिकल चीज है, मतलब समझ से बाहर है, बट दिस इज गोइंग टू टेस्ट गुड। ऐसे शॉर्ट्स में चैनल पे आते हैं, मैं चैनल सब्सक्राइब करना। टिल देन कीप इटिंग नॉमिनेटेड, टिल देन बाय बाय।